मैं अपना छोटा सा परिचय दे दूं। पहली बार इस मंच में लाइव आई हूं मैं। मेरा छोटा सा परिचय है, सपनों के सागर में खोई रहती हूं, सपनों के सागर में खोई रहती हूं, जो मन में आता है वो ही लिख देती हूं। सपनों के सागर में खोई रहती हूं, जो मन में आता है वो ही लिख देती हूँ। किया ही क्या है मैंने जो अपना परिचय दूँ, किया ही क्या है मैंने जो अपना परिचय दूँ। गुमनाम हूँ मैं, कोई नाम नहीं है मेरा, गुमनाम हूँ मैं, सारा संसार मेरा है, सारा संसार मेरा है। लोग पूछते हैं कहाँ तक पढ़ी हो, लोग पूछते हैं कहाँ तक पढ़ी हो, एमए बीएड बताती हूँ मैं। रहने वाली तो जयपुर की हूँ पर ससुराल आगरा बताती हूँ मैं। रहने वाली तो जयपुर की हूँ पर ससुराल आगरा बताती हूँ मैं। पहचान ना मिले परवाह नहीं है मुझे, मेरी रचनाओं से साहित्यिक से पहचान ना मिले मुझे कोई परवाह नहीं है। पहचान ना मिले परवाह नहीं है, लेखनी अमर हो जाए बस यही आस बाकी है, लेखनी अमर हो जाए बस यही आस बाकी है। नाम प्रेमलता और मन कभी यही मेरा परिचय है, नाम प्रेमलता और मन कभी यही मेरा परिचय है। थोड़ा सा और बता दूँ, मैं वनस्थली से पढ़ी हुई हूँ, कराटे की ब्लैक बेल्ट करूँ। आगरा में मैंने महारानी लक्ष्मीबाई, वीरता आदि अनेक पुरस्कार जीते हैं। बदमाशों से लड़ाई करके मेरे घर में गुंडे घुस आए थे। आ रही है आवाज़ भैया? थोड़ा कमेंट से बता दें तो मुझे पता चल जाए। रखो मोबाइल, मल्टी करने मोबाइल हमारा। सब सही है, थोड़ा जोर से बोलना पड़ेगा। देवेंद्र भैया जी, थोड़ा कमेंट से बता दीजिए लिख के कि मेरी आवाज आ रही है कि नहीं आ रही है। एक किवाड़ बंद कर जा। एक किवाड़ बंद कर दे छोटू। कौन सी? मेरी साहित्य की यात्रा ज़्यादा पुरानी नहीं है, अभी 2 साल ही हुए हैं बस। वो भी मुझे किसी ने चैलेंज दिया था कि तुम कुछ नहीं कर पाओगे। चैलेंज मुझे बर्दाश्त नहीं हुआ, इसलिए मैंने लिखना शुरू करा। जैसा भी लिखा वो आज आपके सामने है। अपनी काव्य पाठ शुरू करने से पहले माँ शारदे को याद करना चाहिए। तो माँ शारदे को प्रणाम करती हूँ। माँ तेरी शरण में प्यार मिलता है, माँ तेरी शरण में प्यार मिलता है, सच्चे ज्ञान का भंडार मिलता है, सच्चे ज्ञान का भंडार मिलता है। मन से मिटता है अज्ञानता, मन से मिटता है अज्ञानता का अंधेरा, मुझको ही उजाले का संसार मिलता है, मुझको ही उजाले का संसार मिलता है।
तो सबसे पहले मैं अपनी एक छोटी सी सरस्वती वंदना आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। भैया मुझे पता नहीं चल रहा कि आपको पता चल रहा है कि नहीं चल रहा है, जो लोग जुड़ रहे हैं वो भी नहीं पता चल रहा है, जो नहीं जुड़ रहे हैं वो भी नहीं पता चल रहा है। एक बार कमेंट्स लिख दीजिए आप। खैर जो जुड़ रहे हैं उनका बहुत बहुत स्वागत है। सरस्वती वंदना प्रस्तुत कर रही हूँ मैं। अंधेरों में रसी घोलो, मेरा कंठ मधुर कर दो। अंधेरों में रसी घोलो, मेरा कंठ मधुर कर दो। उरी में माँ बस जाओ, बस इतनी मेहर कर दो। उरी में माँ बस जाओ, बस इतनी मेहर कर दो। संगीत की देवी हो, सुर सजनी कहाती हो। संगीत की देवी हो, सुर सजनी कहाती हो। सद्बुद्धि माँ देती हो, जग जननी कहाती हो। मेरी लेना टूट जाए, बस इतनी मेहर कर दो। मेरी लेना टूट जाए, बस इतनी मेहर कर दो। उरी में माँ बस जाओ, बस इतनी मेहर कर दो। तुम ज्ञान की सागर हो, वेदों की हो ज्ञाता। तुम ज्ञान की सागर हो, वेदों की हो ज्ञाता। वरदान तेरा पाऊं, बस इतनी मेहर कर दो। मेरा कंठ मधुर कर दो। ओ हंस सवारी माँ, हो श्वेत वर्ण माता। ओ लीला धारिणी माँ, श्रद्धा से जलाई है। बस इतनी मेहर कर दो। माँ तेरी महिमा का मैं भेद न जानूं, गुणगान तेरा गाऊं। बस इतनी मेहर कर दो। उरी में माँ बस जाओ, बस इतनी मेहर कर दो। उरी में माँ बस जाओ, बस इतनी मेहर कर दो। धन्यवाद। सुनीता विश्नोई जी आ गई हैं, उनका बहुत बहुत स्वागत है। उन्होंने मेरे लिए अपना कीमती टाइम निकाला, बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा कि सरस्वती वंदना से मैंने अपना काव्य पाठ शुरू करा है, तो अब मैं एक अपनी कविता पेश करती हूँ कि मैं बेटी हूँ राजस्थान की, बेटी हूँ राजस्थान की, पर शहर आगरा परनाई हूँ। ये राजस्थानी कविता है। बेटी छू राजस्थान री, पर शहर आगरा परनाई छू। बेटी छू राजस्थान री,
पर शहर आगरा परनाई छू। रंग रंग में खून भवे छे राजस्थान रो, रंग रंग में खून भवे छे राजस्थान रो, पर प्यार बसे छे मोहब्बत रा शहर आगरा रो, पर प्यार बसे छे मोहब्बत रा शहर आगरा रो। खून तो राजस्थान को ही छे, पर ब्याह और आगरा आ गई तो प्यार मोहब्बत का शहर का ही आ गया है। राजा महाराजा गणा हुआ था राजस्थान में, राजा महाराजा गणा हुआ था राजस्थान में, और रानी दादी भी सती हुई थी राजस्थान में, और रानी दादी भी सती हुई थी राजस्थान में। मरी रानियां बहुतेरी, मरी रानियां बहुतेरी, पर राजा ने याद में कमरों एक कौन बनवायो छो। मरी रानियां बहुतेरी राजस्थान में, पर राजा ने याद में उनकी कमरों एक कौन बनवायो छो। मुमताज मरीजत, मुमताज मरीजत सागंज ने ताजमहल बनवा डालो, मुमताज मरीजत सागंज ने ताजमहल बनवा डालो। ईसु ही तो आज आगरा प्रेम की नगरी कहलावे छे, ईसु ही तो आज आगरा प्रेम की नगरी कहलावे छे। दूर विदेशा सु लोग आवता प्यारे अठे जमाने में, दूर विदेशा सु लोग आवता अठे प्यार अठे जतावा ने। सात अजूबो रो शहर आगरो देश में मोहब्बत की नगरी कहलावे छे, सात अजूबो रो शहर आगरो देश में मोहब्बत की नगरी कहलावे छे। इश्क में पागल लोग अठे जब ताजमहल में आवे छे, इश्क में पागल लोग जब अठे ताजमहल में आवे छे। ले हाथा में फूल गुलाब को फोटो घनी खिंचवावे छे, ले हाथा में फूल गुलाब को फोटो घनी खिंचवावे छे। पेठो का तो शहरी आगरा, पेठारी तो बात न पूछो, पेठो घणो प्रसिद्ध अठे, पेठारी तो बात न पूछो, पेठो घणो प्रसिद्ध अठे। पेठो खाके लोग अठे का मीठी मीठी बोले छे, पेठो खाके लोग अठे का मीठी मीठी बोले छे। परथे कम्मत समझो मारा राजस्थान ने, शादी हो गई आगरा में पर गुण राजस्थान के ही गाती हूँ। परथे कम्मत समझो मारा राजस्थान रे, दूर दूर से आवे यात्री किलो आमेर देखवाने, दूर दूर से आवे यात्री किलो आमेर देखवाने। जद में जाऊँ मारा पियर बोली बोलूं यूपी की, घरवाला मासू बोले छे छोरी तो होगी पागल छे, घरवाला मासू बोले छे छोरी तो होगी पागल छे। क्योंकि यहाँ पागल खाना है, पहले था अब तो बरेली पहुँच गया है। धन्यवाद। मुझे पता नहीं चल रहा भैया कौन आ रहे हैं कौन नहीं आ रहे हैं, फिर भी मैं आज, मेरे ससुर जी की पुण्यतिथि है, वो बहुत बड़े पंडित थे मथुरा के, उन्हीं के ऊपर चार लाइन प्रभु भक्ति के लिए आपको सुनाना चाहती हूँ। आशाओं का हुआ खात्मा दिल की तमन्ना बनी रही, आशाओं का हुआ खात्मा दिल की तमन्ना बनी रही। जब परदेसी हुआ रवाना सुंदर काया पड़ी रही, जब परदेसी हुआ रवाना सुंदर काया पड़ी रही। आशाओं का हुआ खात
माँ दिल की तमन्ना बनी रही। एक पंडित जी अपने घर में पत्रा देखा करते थे। वो मेरे ससुर के ऊपर लिखी है मैंने कि मेरे पिताजी भी ससुर जी भी घर में पत्रा ही देखा करते थे। एक पंडित जी अपने घर में पत्रा देखा करते थे। जन्म मरण की जन्म कुंडली देख देख दर्शाते थे। जन्म मरण की जन्म कुंडली देख देख बतलाते थे। जब मरने का टाइम आया पोथी उनकी पड़ी रही। जब परदेसी हुआ रवाना सुंदर काया पड़ी रही। एक सोच ले बैठे पंडित हमको किससे लेना है। कापी पन्ने मोड़ रहे थे, कापी पन्ने मोड़ के देख रहे थे कि किसके पास कितना पैसा है मेरा, कितना लेना है। तो कापी पन्ने मोड़ रहे थे। कालकली का लगा तमाचा, कापी पन्ने मोड़ रहे थे। कालकली का लगा तमाचा, कलमकार सब धरी रह गई। हुए विदेशी परदेसी, कलमकार सब धरी रह गई। हुए विदेशी परदेसी, जब परदेसी हुआ रवाना सुंदर काया धरी रही। आशाओं का हुआ खात्मा, दिल की तमन्ना बनी रही। धन्यवाद। जो लोग जुड़ गए उनका बहुत बहुत स्वागत है। कौन जुड़ गया है मेरे को पता भी नहीं चल रहा है। 10 लोग जुड़ गए हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। अब मेरी अगली रचना है गांव के ऊपर। गांव जो आजकल छूट गए हैं, बदल गए हैं, उसके ऊपर। बदला बदला लगे गांव जे, जाने कैसा हो गया। शीतल छाव कुटुंब का नाता, वो जाने का खो गया। ना अम्मा का चलना दिखे, ना पापा का प्यार मिले। 7 लोग जुड़े हुए हैं, उनका बहुत बहुत धन्यवाद। ना अम्मा का चलना दिखे, ना पापा का प्यार मिले। काकी ताई बुआ भैया, तिरती तिरछी नजर मिले। गगन दिखे वो धुव तारा, जाने कहाँ अब खो गया। शीतल छाव कुटुंब का नाता, ना जाने का खो गया, सुनीता जी बहुत बहुत धन्यवाद। चल चकिया चलती भोर होती ही, चाची दही बिलोती थी। दादी घर आंगन चिल्लाती, मैं नींद भर सोती थी। फूल खिले थे खुशियों के यहाँ, सूलियाँ हाँ को वो गया। शीतल छाव कुटुंब का नाता, ना जाने का खो गया।
ना जाने कहाँ खो गया। खेतों में बासंती रंगत जाने कहाँ विसरा गई। खेतों में बासंती रंगत जाने कहाँ विसरा गई। बाग बगीचा अब नादी के होते न है अमराई। बैठा वन ने दिखे चौतरा, जो गांव में पहले चौतरे पे चौपाल लगा करती थी वो आजकल नहीं दिखाई देती है। बैठा वन ना दिखे चौतरा, देख मेरा मन रो गया। शीतल छाव कुटुम का नाता ना जाने कहाँ खो गया, ना जाने कहाँ खो गया। छत मुड़ेर चिड़िया चहकाती, छत मुड़ेर चिड़िया चहकाती, लगती कितनी प्यारी थी। गांव में छतों पे सुबह सुबह चिड़िया चहकाती थी, मोर नाचते थे, कितने प्यारे लगते थे, अब कहाँ है। छत मुड़ेर चिड़िया चहकाती, लगती कितनी प्यारी थी। पपिया पीहू पीहू करता था, मोर ऊक कितनी न्यारी। कलक धुन ने मिले कान को, कलवक धुन यानी कौए की आवाज, कलु धुन ना मिले कान को, तब मेरा मन रो गया। शीतल छाव कुटुम का नाता ना जाने कहाँ खो गया, ना जाने कहाँ खो गया। धन्यवाद। सुनीता जी चली गई। मेरी अगली कविता है, मैं और कुछ तो नहीं बोल सकती, कविता ही बोल सकती हूँ। अगली कविता है मैं और मेरी तन्हाई। मैं और मेरी तन्हाई, ये मैंने अपनी मम्मी के लिए लिखी थी, क्योंकि 13 मार्च को मेरे पापा का देहांत हो गया था, तो मम्मी की तरफ से लिखी थी। रो लेती हूँ जब याद तुम्हारी आती है, रो लेती हूँ जब याद तुम्हारी आती है। मैं हूँ और बस मेरी तन्हाई, मैं हूँ और बस मेरी तन्हाई। रो लेती हूँ जब याद तुम्हारी आती है, मैं हूँ बस मेरी तन्हाई। कोई नहीं आता यहाँ, कोई नहीं आता यहाँ तुम्हारी यादों के सिवा। ये मेरी मम्मी की तरफ से है कि कोई नहीं आता यहाँ बस तुम्हारी यादों के सिवा। मेरे पास अब है ही क्या तुम्हारी यादों के सिवा, मेरे पास अब है ही क्या तुम्हारी यादों के सिवा। तुम बन गए थे जिंदगी हमारी, तुम बन गए थे जिंदगी हमारी। मैंने मन से पूजा की थी तुम्हारी, मैंने मन से पूजा की थी तुम्हारी। आज फिर तुम्हारी याद आई, मैं हूँ और बस मेरी तन्हाई। आज फिर तुम्हारी याद आई, बस मैं हूँ और मेरी तन्हाई। तुम थे तो चारों ओर बहारें थी, तुम थे, जब किसी स्त्री का पति होता है तो चारों तरफ खुशियाँ होती हैं, बहारें होती हैं, उल्लास होता है, और जब वो चला जाता है तो वीरान हो जाता है। तो वो कहती हैं कि तुम थे तो चारों ओर बहारें थी, तुम थे तो चारों ओर बहारें थी। दिन कटता था हसीन ख्वाबें थी, दिन कटता था हसीन ख्वाबें थी। हम हुआ करते थे तुम्हारी बाहों में, हम हुआ करते थे तुम्हारी बाहों में। अब तो दिन कटता बढ़ती आहों में, अब तो दिन कटता बढ़ती आहों में। याद दिलाती तुम्हारी ये तन्हाई, मैं हूँ बस मेरी तन्हाई, मैं हूँ बस मेरी तन्हाई। तुम खो गए न जाने कहाँ, तुम खो गए न जाने कहाँ। ये सब मेरी मम्मी मेरे पापा को सपनों में कह रही हैं, ख्यालों में कह रही हैं कि तुम खो गए न जाने कहाँ। मैं ढूंढती फिरती यहाँ वहाँ, मैं ढूंढती फिरती यहाँ वहाँ।
ठोकर खाती फिरती हूँ इस जमाने में, ठोकर खाती फिरती हूँ इस जमाने में, तुम्हारे बिना अब कोई नहीं जमाने में। अब न तुम हो न तुम्हारी परछाई है, अब ना तो तुम हो ना तुम्हारी परछाई है, मैं हूँ और बस है मेरी तन्हाई है। अब तो तुम्हारे आने की आहट भी नहीं आती, अब तो तुम्हारे आने की आहट भी नहीं आती, तुम नहीं बस तुम्हारी याद आती है। तुम्हारी आने की आहट भी नहीं आती, तुम नहीं आते बस तुम्हारी याद आती है, बस तुम्हारी याद आती है। अब कैसे कटेगी जिंदगी हमारी, अब कैसे कटेगी जिंदगी हमारी, तुम्हारे जाने से मर गई सब खुशियाँ हमारी, तुम्हारे जाने से मर गई सब खुशियाँ हमारी, मैं हूँ। अब ना कोई साज है ना कोई सहनाई है, अब ना कोई साज है ना कोई सहनाई है, मैं हूँ और बस मेरी तन्हाई है, मैं हूँ और बस मेरी तन्हाई है, मैं हूँ बस मेरी तन्हाई है। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद जो लोग जुड़े हुए हैं उनके लिए। आवाज आ रही है देवेंद्र भैया, कुछ पता नहीं चल रहा है मेरे को। वैसे भी लॉकडाउन ने सब गड़बड़ कर रखा है, ना कुछ लिखना ना कहीं जाना आना, सब बंद है इस समय। अब मैं अपनी अगली रचना आपको सुनाने जा रही हूँ, वो है पाक मोहब्बत का इजहार, यानी सच्ची मोहब्बत का इजहार। पाक मोहब्बत का इजहार आंसू है, आंसू। दर्द मिलता है तो निकल आते हैं आंसू, दर्द मिलता है तो निकल आते हैं आंसू, खुशी मिलती है तो झलक आते हैं आंसू। आंसू एक ऐसी चीज है, दर्द में भी निकलते हैं खुशी में भी निकलते हैं। तो दर्द मिलता है तो निकल आते हैं आंसू, खुशी मिलती है तो झलक आते हैं आंसू। पाक मोहब्बत का इजहार है ये आंसू, तेरी नम आँखें देखकर निकल आते हैं मेरे आंसू, तेरी नम आँखें देखकर निकल आते हैं मेरे आंसू। पाक मोहब्बत का इजहार है ये आंसू, जमाने से छिपाए फिरते हैं हम आंसू, जमाने से छिपाए फिरते हैं हम आंसू, कि हमारे आंसुओं कोई देख ना ले। हम छुपाते हैं अपना दर्द, छुपाते हैं तो आंसुओं को भी छुपाते हैं। जमाने से छिपाए फिरते हैं हम आंसू, पर छिप छिप कर खूब बहाते हैं हम आंसू। जमाने से तो छुपा लेते हैं, दुनिया वालों से छुपा लेते हैं, पर छुप छुप के खूब बहाते हैं आंसू, खूब बहाते हैं आंसू। अब किस किस से छिपाएं कैसे छिपाएं, अब किस किस से छिपाएं कैसे छिपाएं आंसू, तेरी याद में खुद बे खुद निकल आते हैं आंसू। अब किससे छुपाएं कैसे छुपाएं, तेरी याद में खुद ब खुद निकल आते हैं आंसू, खुद बे खुद निकल आते हैं आंसू। दिल में दर्द उठता है तो आँख में भराते हैं आंसू, दिल में दर्द उठता है तो आँखों में भराते हैं आंसू। जब कोई अपना धोखा दे जाता है तो दिल तड़पता है, दर्द उठता है, तो दिल में दर्द उठता है तो आँखों में भराते हैं आंसू। हमें डर है कहीं सरे आम न टपक जाए आंसू, ये भी डर है कि किसी के सामने न टपक जाए आंसू। छुप छुप के तो टपकाएंगे लेकिन किसी के सामने टपकाने से डरते हैं। कि दिल में दर्द उठता है तो आँखें भर आते हैं आंसू, हमें डर है कि कहीं सरे आम न टपक जाए आंसू। तेरी याद अब बहाते हैं हम आंसू, तेरी यादों में अब बहाते हैं हम आंसू, रुखसार पर ढलक कर सूख जाते हैं आंसू, रुखसार पर ढलक कर सूख जाते हैं आंसू। तू रोती है तो बहाता है, तू रोती है तो बहता है मेरी आँख से तेरा आंसू। तू रोती है, अपने प्रेमी का से कह रहा है कि तू रोती है तो बहते हैं तेरी आँख के आंसू, तू रोती है तो बहता है मेरी आँख से तेरा आंसू। जी चाहता है हम पी जाएं
तेरी आँख का आंसू, जी चाहता है कि हम पी जाएं तेरी आँख का आंसू। बादल भी बरसकर थम जाते हैं, बादल भी बरसकर थम जाते हैं, पर नहीं थमते आंसू। बादल भी एक बार को रुक जाते हैं, मगर जब दिल में दर्द होता है तो आंसू नहीं रुकते। बादल भी बरसकर थम जाते हैं, पर नहीं थमते आँख के आंसू। तेरी याद में पल पल में निकल आते हैं आंसू, तेरी याद में पल पल में निकल आते हैं आंसू। दरिया में मिल जाए मेरी आँख से निकला आंसू, दरिया में मिल जाए मेरी आँख से निकला आंसू। तुम दरिया में ना हो तो दिल हाल सुनाए मेरा आंसू, तुम दरिया में ना हो तो दिल का हाल सुनाए मेरा आंसू। खुदा करे, खुदा करे तेरी आँख में न आए कभी आंसू, तेरी आँख के बदले मेरी आँख में भेजाए आंसू। खुदा करे तेरी आँख में न आए कभी आंसू, तेरी आँख के बदले मेरी आँख में भेजाए आंसू, तेरी आँख के बदले मेरी आँख में भेजाए आंसू, तेरी आँख के बदले मेरी आँख में भेजाए आंसू। धन्यवाद, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है जो यहाँ मुझे हिम्मत बना रहे हैं, मेरा हौसला बढ़ा रहे हैं। आज कारगिल शहीद दिवस भी है तो मैं एक रचना उन शहीदों के लिए पढ़ना चाहती हूँ जो कारगिल में शहीद हुए थे। कारगिल शहीद दिवस। कारगिल के शहीदों के लिए नमन, कारगिल के शहीदों के लिए नमन। जागो वीर जवानों, माने तुम्हें पुकारा है। जागो वीर जवानों, माने तुम्हें पुकारा है। कारगिल में दुश्मन ने ललकारा है। जागो वीर जवानों, माने तुम्हें पुकारा है। कारगिल में दुश्मनों ने तुमको ललकारा। सॉरी फोन आ गया था बीच में, डिस्टर्ब हो गया। दोबारा से कारगिल के शहीदों को नमन, मैं रचना पढ़ रही थी। जागो वीर जवानों, माने तुम्हें पुकारा है। कारगिल में दुश्मन ने ललकारा है। जागो वीर जवानों, माने तुम्हें पुकारा है। कारगिल में दुश्मनों ने तुम्हें ललकारा है। भारत माँ, भारत माँ के सपूतों को पाकिस्तान दुश्मन ने मारा है। पाकिस्तान दुश्मन ने मारा है। पाक का आतंकवाद खत्म करेंगे अब ये प्रण हमारा है। पाक का आतंकवाद खत्म करेंगे अब ये प्रण हमारा है। जागो कारगिल के शहीदों का बलिदान व्यर्थ न होगा। कारगिल के शहीदों का बलिदान व्यर्थ न होगा, बलिदान व्यर्थ न होगा। खून का बदला खून ही होगा, खून का बदला खून ही होगा। ना इसमें कुछ कम होगा, ना इसमें कुछ कम होगा। संतोष हमें तभी होगा जैसे ढेर किए सन 62 में, फिर पाक का हर्ष वही होगा। संतोष हमें जब ही होगा जैसे ढेर किए सन 62 में, फिर पाक का हर्ष वही होगा, फिर पाक का हर्ष वही होगा। एक के बदले 100 मारेंगे हमने, हमको ना तब गम होगा। एक के बदले 100 मारेंगे हमको ना तब गम होगा। आँखों से निकले चिंगारी, आँखों से निकले चिंगारी। आंसू एक नहीं होगा, आंसू एक नहीं होगा। वीरों की शहादत पर शोक नहीं गौरव होगा, वीरों की शहादत पर शोक नहीं गौरव होगा। जब तक ना लेंगे बदला कैंडल मार्च नहीं होगा, जब तक ना ले लेंगे बदला कैंडल मार्च नहीं होगा, कैंडल मार्च नहीं होगा। अंतिम विकल्प बचा है रण में, अंतिम विकल्प बचा है रण में। हाँ अब तो रण ही होगा, घर में घुसकर मारे पाक को। ये अब अपना प्रण होगा, ये अब अपना प्रण होगा। पाक शांति चाहता है तो, पाक शांति चाहता है तो उस शांति का पाठ पढ़ाना होगा।
वरना अस्तित्व मिटा देंगे, तब पाकिस्तान नहीं होगा, तब पाकिस्तान नहीं होगा। कारगिल युद्ध से विधवा हुई बहादुर नारी, कारगिल युद्ध से विधवा हुई बहादुर नारी, उनका मिटा सिंदूर व्यर्थ नहीं होगा, उनका मिटा सिंदूर व्यर्थ नहीं होगा। पिता की जगह अब बेटा लेगा, पिता की जगह अब बेटा लेगा, वो भारतीय सीमाओं का रक्षक होगा, वो भारतीय सीमाओं का रक्षक होगा। हर बेटी भी राष्ट्रभक्ति का धर्म निभाएगी, तभी भारत सुरक्षित होगा। भारतीय वीर कारगिल में बलिदान हुए, मेरी कविता से उनका आज नमन होगा, उनका आज नमन होगा। जय हिंद जय भारत। धन्यवाद। जो लोग जुड़े हुए उनको बहुत बहुत धन्यवाद, अपना कीमती समय निकाल कर मेरा हौसला बढ़ा रहे हैं। चार लाइन मेरी एक मुक्तक के रूप में। हम पुकारेंगे जहाँ भी आपको आना पड़ेगा, जिंदगी का गीत मिलकर प्यार से गाना पड़ेगा। इश्क तो वरदान होता जिस्म का सौदा नहीं है, ये उमड़ता सिंधु इसमें डूब कर जाना पड़ेगा। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। देवेंद्र भैया, महेश भैया जी, कुछ पता नहीं चल रहा कि आप हो या नहीं हो, दिखाई तो दे रहे हो पर कुछ कमेंट से बता दीजिए कि कुछ पता चल रहा है कि मेरा लिखा हुआ। अब मेरी एक रचना मैंने अपने पति के लिए लिखी है। मेरा नाम है प्रेमलता, उनका नाम है प्रेमवीर, तो ये रचना उन्हीं को समझाते हुए लिखी है। इस कविता में मैं अपने पति को समझा रही हूँ। क्या समझा रही हूँ आप सुनिए। सोचा था सनम को दिल का हाल बता दूँ, जुबा से नहीं आँखों से ही समझा दूँ। सोचा था सनम को दिल का हाल बता दूँ, आँखों की भाषा समझ लो मेरे सनम। मैं अपने पति से कह रही हूँ कि आँखों की भाषा ही समझ लो मेरे सनम। एक प्रेम तुम्हें अपने प्रेम का गीत सुना रही है। सोचा था सनम को दिल का हाल बता दूँ। आईना बनकर तेरी नशीली आँखों का प्यार अपना उसमें पा रही हूँ। लिखती नहीं हूँ दिल के गमों को पन्नों पर, आँखों के इशारों से तुम्हें समझा रही हूँ कि समझ जाओ। सोचा था सनम को दिल का हाल बता दूँ। सॉरी, बीच में फ़ोन आ गया था, डिस्टर्बेंस हो गया भैया, माफ़ी चाहती हूँ। लिखती नहीं हूँ दिल के गमों को पन्नों पे
आँखों के इशारों से ही तुम्हें समझा रही हूँ, आँखों के इशारों से ही तुम्हें समझा रही हूँ। सोचा था सनम को दिल का हाल बता दूँ, सोचा था सनम को दिल का हाल बता दूँ। सामने कोई आ गए हैं, मुझे पहचान में नहीं आ रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, कमेंट से बता दीजिए तो नाम पता चल जाएगा। एक प्रेम तुम्हें अपने प्रेम का गीत सुना रही है, एक प्रेम तुम्हें अपने प्रेम का गीत सुना रही है। इन इशारों से ही तुमको समझा रही है, इन इशारों से ही तुमको समझा रही हूँ। इशारों से ही दिल की आवाज़, इशारों से ही दिल की आवाज़ समझाने का हुनर सिखा रही हूँ। इशारों से ही दिल की आवाज़ समझने का हुनर सिखा रही हूँ, हुनर सिखा रही हूँ। सोचा था सनम को दिल का हाल बता दूँ। सात जन्मों का साथ है, सात जन्मों का साथ है प्रेम और वीर का, यानी मैं प्रेम और वो प्रेम वीर, तो मैं प्रेम और वो वीर। सात जन्मों का साथ है, सात जन्मों का साथ है प्रेम और वीर का। सलामत रहे ये साथ हमारा, सलामत रहे ये साथ हमारा, इसीलिए काला टीका लगा रही हूँ, इसीलिए काला टीका लगा रही हूँ कि नज़र ना लग जाए हमारे सात जन्मों के रिश्तों को। इसीलिए मैं अपने पीर को, अपने प्रेम को काला टीका लगा रही हूँ। सात जन्मों का साथ है प्रेम और वीर का, सलामत रहे ये साथ हमारा, इसीलिए काला टीका लगा रही हूँ, इसीलिए काला टीका लगा रही हूँ। एक प्रेम दूसरे प्रेम को अपने प्रेम का गीत सुना रही है, सलामत रहे ये साथ हमारा, इसीलिए काला टीका लगा रही हूँ, इसीलिए काला टीका लगा रही हूँ, काला टीका लगा रही हूँ। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद महेश भैया, बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा कि मैंने बताया था, मेरे पापा को गए अभी 4 महीने हुए हैं, उन्हीं की याद में मैं एक कविता आपसे शेयर करना चाहती हूँ। ऐसे थे मेरे पापा, ये कविता मैंने पहले लिखी थी, ऐसे हैं मेरे पापा, लेकिन अब मैंने उसको ऐसे थे मेरे पापा कर दिया। हो गई पराई फिर भी बहुत याद आते हैं पापा, हो गई पराई फिर भी बहुत याद आते हैं पापा। जब मैं करती थी कोई गलती हंसकर रह जाते थे पापा, जब मैं करती थी कोई गलती हंसकर रह जाते थे पापा। सुबह सवेरे बिठा गोद में बागों में घुमाया करते थे, सुबह सवेरे बिठा गोद में बागों में घुमाया करते थे। माँ और बाप का तो कर्ज कभी भुलाया नहीं जा सकता, कर्ज कभी चुकाया नहीं जा सकता। सुबह सवेरे बिठा गोद में बागों में घुमाया करते थे पापा, कहीं घूमने जाते थे, कहीं घूमने जाते थे अगर तो खेल खिलौने लाते थे पापा, कहीं घूमने जाते थे तो खेल खिलौने लाते थे पापा। जन्मदिन पर, जन्मदिन पर जिद में करती थी केक काटने की, जन्मदिन पर जिद में करती थी केक काटने की, तो समझा कर मंदिर ले जाते थे और मेला मुझे दिखाते थे पापा, तो समझा कर मंदिर ले जाते थे और मेला मुझे दिखाते थे पापा। ऐसे थे मेरे पापा, हो गई पराई फिर भी याद बहुत आते हैं पापा, याद बहुत आते हैं पापा। सब तो माँ को माने पहला गुरु, सब तो माँ को माने पहला गुरु, पर मैं मानूँ पापा को, पर मैं मानूँ पापा को। माँ तो होती है पहला गुरु, लेकिन मैं पापा को अपना पहला गुरु मानती हूँ। सब तो माने माँ को पहला गुरु, पर मैं मानूँ पापा को। मैं कहती हूँ अगर मैं पापा होते, मैं कहती हूँ जो लोग माँ को पहला गुरु मानते हैं सही मानते हैं, फिर भी मैं कहती हूँ
मैं कहती हूँ न होते पापा तो क्या तुम दुनिया में आते, क्या तुम दुनिया में आते। हो गई पराई फिर भी बहुत याद आते हैं पापा। बड़ी हुई तो स्कूल में पापा ने दाखिल करवाया, बड़ी हुई तो स्कूल में पापा ने दाखिल करवाया। जब अच्छे नंबर लाती थी तब उपहार दिलाते थे पापा, तब उपहार दिलाते थे पापा। साल हुआ जब पार सोलमा, शादी की चिंता में डूबे थे पापा। पार हुआ जब साल सोलमा, शादी की चिंता में डूबे थे पापा। माँ कहती जाओ, माँ कहती जाओ, अब देखो बेटी का ठोर ठिकाना, अब देखो बेटी का ठोर ठिकाना। पढ़ा लिखा परिवार भी देखा, पढ़ा लिखा परिवार भी देखा, देखा सुंदर लड़का एक, पढ़ा लिखा परिवार भी देखा, देखा सुंदर लड़का एक। शादी करके फर्ज निभाया, शादी करके फर्ज निभाया, दिया आशीष सुखी रहे परिवार। शादी करके फर्ज निभाया, दिया आशीष सुखी रहे परिवार, सुखी रहे परिवार। आकर के ससुराल आगरा, आकर के ससुराल आगरा, पापा की याद में रोती थी। आकर के ससुराल आगरा, पापा की याद में रोती थी। मेरी हिम्मत मेरा हौसला मेरे प्यारे पापा थे, मेरी हिम्मत मेरा हौसला मेरे प्यारे पापा थे, मेरे प्यारे पापा थे। धन्यवाद। ये मेरे पापा के लिए मेरी भावना थी जो आज इस दुनिया में नहीं है। वैसे तो पापा के लिए बहुत लिखी हुई हैं। धन्यवाद देवेंद्र भैया, धन्यवाद। बहुत बहुत स्वागत जो लोग अभी तक मेरी रचनाओं को सुन रहे हैं और मेरा उत्साहवर्धक कर रहे हैं। एक कविता है मेरी, धोखा। क्यों धोखा मुझे जिंदगी में मिलता है, क्यों धोखा मेरी ज़िंदगी में मिलता है। हर बार मुझे धोखा ही मिलता है, चाहे कितना भी अच्छा काम कर लूँ। तो मैंने उस पर लिखा है, क्यों धोखा मेरी ज़िंदगी में, क्यों धोखा मेरी ज़िंदगी में हर बार मिलता है, क्यों धोखा मेरी ज़िंदगी में हर बार मिलता है। कोशिश करती हूँ आगे बढ़ने की तो जलन लोगों की बेड़ियाँ बन मेरे पाँवों में, जलन लोगों की बेड़ियाँ बन मेरे पाँवों में पड़ती हैं। क्यों धोखा मुझे ज़िंदगी में हर बार मिलता है, क्यों धोखा मुझे ज़िंदगी में हर बार मिलता है। कोशिश करती हूँ आगे बढ़ने की तो जलन लोगों की बेड़ियाँ बन मेरे पाँवों में पड़ती हैं, मेरे पाँवों में पड़ती हैं। कुछ लोग होते हैं किसी की खुशी में खुशी नहीं देखना चाहते। देखा है मैंने जीवन में कई बार धोखा खाकर, देखा है मैंने जीवन में कई बार धोखा खाकर, घर परिवार बार बार सब लोगों से। देखा है मैंने जीवन में कई बार धोखा खाकर, किस्मत नहीं बनती बस सपने सजाने से, किस्मत नहीं बनती बस सपने सजाने से। जब मैं बढ़ती हूँ कुछ करने की ओर, जब मैं बढ़ती हूँ कुछ करने की ओर, क्यों मुझे हर बार टोक कर रोक देते हैं, क्यों मुझे हर बार टोक कर रोक देते हैं। क्यों धोखा मुझे ज़िंदगी में हर बार मिलता है, क्यों धोखा मुझे ज़िंदगी में हर बार मिलता है। जो मेरे हमराह बनते थे, जो मेरे हमराह बनते थे, यानी मेरे साथी थे, मेरे बहुत प्यारे थे, मेरे बहुत प्रेमी थे, जो मेरे हमराह बनते थे, उन्होंने बिछा दिए कांटे, उन्होंने बिछा दिए कांटे। मुझे विश्वास है मैं सही हूँ, फिर बदलूँ क्यों,
मुझे विश्वास है मैं सही हूँ, फिर बदलू क्यों? जो मेरे हमराह बनते थे उन्हीं ने बिछा दिए कांटे। मुझे विश्वास है मैं सही हूँ, फिर बदलू क्यों? बदलू क्यों? क्यों धोखा मेरी ज़िंदगी में हर बार मिलता है, हर बार मिलता है। क्यों दिखा कर नए नए सपने, क्यों दिखा कर नए नए सपने, अब दूर जाते हैं लोग। क्यों दिखा कर नए नए सपने, नए नए रास्ते, क्यों दूर जाते हैं लोग। क्यों हर बार मेरे रास्ते में कांटे बिछा जाते हैं लोग। क्यों हर बार मेरे रास्ते में कांटे बिछा जाते हैं लोग। क्यों धोखा मुझे मेरी ज़िंदगी में हर बार मिलता है। क्यों धोखा मुझे मेरी ज़िंदगी में हर बार मिलता है। अभी मैं तैयार हो रही थी तो मेरे पतिदेव कह रहे थे कि आज इतनी तैयार होके कहाँ जा रही हो, तो मैंने कहा मरने जा रही हूँ। तो कहते हैं कि इतनी तैयार होने की क्या ज़रूरत है। मैं बोली कि जब मैं आत्महत्या करूँगी तो कल मेरी फ़ोटो पेपर में नहीं आएगी, तो तैयार नहीं हूँ मैं। इसलिए मैंने कहा मैं तैयार हो रही हूँ। कहाँ जा रही हो? क्या आत्महत्या करने जा रही हूँ? तैयार होके जा रही हूँ ताकि फ़ोटो अच्छी आएगी पेपर में, इसलिए मैं ये कह के चली आई। अब मेरी अगली रचना है देखो साहब देश बर्बाद हो रहा है, ये शराब के ऊपर है, नशे के ऊपर है कि सरकार ने शराब की दुकान खोल दी बाकी सब बंद कर दिए, इससे कितने लोग बिगड़ रहे हैं। देखो साहब देश बर्बाद हो रहा है, घरों में छा रहा मातम और समय रो रहा है, घरों में छा रहा मातम और समय रो रहा है। जरा देखो साहब देश बर्बाद हो रहा है, जरा देखो साहब देश बर्बाद हो रहा है। बस चुका है नशा आज के नौजवानों के नस नस में, बस चुका है नशा आज के नौजवानों के नस नस में। गिरी हुई जवानी मिल जाती है साहब अब मैं खानों में, गिरी हुई जवानी, जो बुढ़े हो गए वो भी जवान हो जाते हैं दारू खानों में जाके, मैं खानों में जाके। गिरी हुई जवानी मिल जाती है साहब अब मैं खानों में जाके। माँ बाप राह देख रहे हैं आता होगा लाल, माँ बाप राह देख रहे हैं आता होगा लाल, पर क्या पता लाल तो नाली में पड़ा सो रहा है, पर क्या पता लाल तो नाली में पड़ा सो रहा है। जरा देखो साहब देश बर्बाद हो रहा है, देश बर्बाद हो रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद, टाइम हो चुका है। इंसानियत मिट गई, इंसानियत मिट गई पर शान ऊंची है, इंसानियत मिट गई पर शान ऊंची है। क्या होगा कल ये किसने सोची है, भांग तम्बाकू गांजा और दारू है यहाँ, बस यही तो देश की बर्बादी है यहाँ। भांग तमाचा दारू है यहाँ, बस यही तो देश की बर्बादी है यहाँ। जरा देखो साहब देश बर्बाद हो रहा है, जरा देखो साहब देश बर्बाद हो रहा है। सुहागिने विधवा हो रही हैं बहनें रो रही हैं, सुहागिने विधवा हो रही हैं बहनें रो रही हैं। आज माँ बाप का सहारा ही बोझ बनता जा रहा है, आज माँ बाप का सहारा ही बोझ बनता जा रहा है। तिल तिल के भर रहा है, तिल तिल के मर रहा है घर का इकलौता बारिश, तिल तिल के मर रहा है घर का इकलौता बारिश। तान सीना चलते थे माँ बाप वो ही लाल शान मिटा रहा है, तान सीना तनते थे माँ बाप जिस लाल पर वो ही लाल आज शान मिटा रहा है, आज शान मिटा रहा है। देखो साहब देश बर्बाद हो रहा है, देश बर्बाद हो रहा है। दिन दहाड़े लूट रही है इंसानियत, दिन दहाड़े लूट रही है इंसानियत। नशे के आदि निशाना बनाते हैं अक्सर अमीरों को, नशे के आदि निशाना बनाते हैं अक्सर अमीरों को। ना धर्म ना कोई ईमान है शरीर बिल्कुल बेजान है, ना धर्म ना कोई ईमान है शरीर बिल्कुल बेजान है।
किस पर लगाए इल्ज़ाम ये काम मिली भगत से हो रहा है, किस पर लगाए इल्ज़ाम ये काम मिली भगत से हो रहा है। जरा देखो साहब देश बर्बाद हो रहा है, जरा देखो साहब देश बर्बाद हो रहा है। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद देवेंद्र जोशी जी, महेश भैया जी और जो लोग जुड़े उनको बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे बता दीजिए टाइम पूरा हो गया है क्या, कमेंट्स करके बता दीजिए टाइम पूरा हो गया है भैया, नहीं तो मैं अपनी एक और सुनाऊं फिर। एक और सुना देती हूँ, पता नहीं चल रहा कुछ भी। जिंदगी फुटपाथ की, जो फुटपाथ पे रहते हैं उन बच्चों की जिंदगी के ऊपर लिखा है मैंने, जिंदगी फुटपाथ की, कि उनके हालात किस तरह के होते हैं। वस्त्र थे फटे हुए धूल से पटे हुए, वस्त्र थे पटे हुए धूल से पटे हुए, बाल थे उलझे हुए गाल थे चिपके हुए, होठ पड़ी पपड़ियाँ चमकती थी पसलियाँ, होठ पड़ी पपड़ियाँ चमकती थी पसलियाँ, वस्त्र थे फटे हुए धूल से पटे हुए। नैन बद हवास से लग रहे उदास से पेट में न अन्न था, नैन बद हवास से लग रहे उदास से मन उनका खिन्न था, पेट में न अन्न था पैर में न चप्पलें ताके झूठी पत्तलें, द्वंद था मन में लिए भूख थी व्याकुल किए, टुकुर टुकुर निकारता झूठी पत्तल चाटता। कुछ मिलने की आस में कचरे की तलाश में स्थिति में दीन था, कुछ मिलने की आस में कचरे की तलाश में स्थिति में दीन था, कचरा कूड़ा बीन था। उम्र थी बस आठ की थी जिंदगी फुटपाथ की, उम्र थी बस आठ की थी जिंदगी फुटपाथ की, मन में प्रश्न अदस्य थे, क्या यही देश का भविष्य है, मेरा भारत महान है, क्या यही हिंदुस्तान है। मन में बहुत प्रश्न थे, क्या यही मेरा देश है, क्या यही भारत महान है, यही देश भविष्य है, क्या यही देश भारत है, यही दुनिया है, यही हिंदुस्तान है। वस्त्र थे फटे हुए धूल में पटे हुए, गाल थे सटे हुए। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। अब कुछ पता नहीं चल रहा, देवेंद्र भैया जी बताइए कुछ कमेंट्स लिख के। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद सभी लोगों को जिन्होंने टाइम दिया, देवेंद्र भैया जी, सभी को बहुत बहुत स्वागत करती हूँ जिन्होंने मेरा उत्साहवर्धन किया और अपना कीमती टाइम निकाल के यहाँ आए, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।